हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू प्रो टैलेंट एंड आई एम नितिन परमार। दोस्तों, आपका स्वागत है आज के इस इम्पोर्टेंट डिस्कशन के अंदर, दैट इज हाउ टू अप्लाई एंड हाउ टू प्रिपेयर फॉर एनमैट एग्जामिनेशन, एनमैट दैट इज नर्सिमोंजीज एडमिशन टेस्ट। दोस्तों, NMMS is considered to be one of the very reputed college in the country, and they conduct their own examination that is called NMAT, and that is being conducted by an international organization which is known as GMAC. Now, when you are applying for this year's NMAT, few things you have to keep in mind. Number one, again, so this year, though you have 3 chances to appear for your NMAT, okay, but only the first chance will be counted for your NMIMS application. That's number one. Number two, whenever you are taking your, you can say, NMAT date, you can say before that particular date you have to apply to NMIMS course. Do you get this point? Let me explain this entirely. मैं वापस ये पूरा आपको समझाता हूँ पूरे बैकग्राउंड के साथ, ओके? चलिए दोस्तों, NMIMS में टोटल you can say 1680 seats are available, and एक आपका फ्लैगशिप मुंबई का प्रोग्राम जहाँ पे 600 सीट्स है, MBA HR है मुंबई में ही है, 120 सीट्स है, ड्यूअल डिग्री प्रोग्राम विच इज इंटरनेशनल प्रोग्राम Purdue University के साथ विच हैज 60 सीट्स, आई थिंक दिस मे बी वेरी कॉस्टली फॉर लार्ज नंबर ऑफ अस, ठीक है। MBA फार्मास्यूटिकल primarily for those pharma students, this could be a good option. If you are targeting Bangalore, okay, then they have 240 seats. That's a good one, okay? That's an upcoming campus. MBA in Hyderabad, 120 seats. MBA in Navi Mumbai, 120 seats. MBA Indore, 60 seats. MBA Business Analytics. Now, these are Mumbai-based campuses where you can target the good programs, okay? One is a normal MBA, other is MBA HR, MBA Business Analytics, MBA Digital Transformation. These are the options available, and there is one more that's called Business Analytics available at Hyderabad. Now, these are the programs available at NMIMS deemed university. Okay, now you have to, you can say, get admission here. You have to appear for NMAT examination. Okay, NMAT examination this year, they have this pattern. Okay, Quant 36 question, logical reasoning 36, English 36, and there are separate timing. Quant will have 52 minutes, logical will have 40 minutes, and language will have 28 minutes. My dear students, in this particular exam, you get a range of marks. If you don't perform anything, you get 12 marks. If you do all right, then you get 120. So this is how your score would be between, you can say, 12 to 120. That's the kind of score you are going to get in a particular section. 12 se 120 ke beech mein aapko range milegi. Okay. Kitni range mein admission milega NMIMS mein? On an average, if you are scoring 240 ke aaju baaju, okay, anything about 240, you have a good chance of getting into the NMIMS. Dosto, NMIMS ka exam ka overview agar main aapko de dun, this is an online exam. Aap ghar pe baith ke bhi de sakte hain, theek hai, aur center pe bhi de sakte hain. That's how the idea is. There is a test window. Test window, it is 88 day ka test window, starting from 14th of October to 27th of December. उसके बीच में आप एग्जाम दे सकते हैं. क्लियर है? ग्रेट दोस्तों, आप इस समय पे 3 बार एग्जाम दे सकते हैं. 15 दिन का गैप होना चाहिए बिटवीन एनी टू सक्सेसिव टेस्टिंग. ओके, फॉर एग्जाम्पल, लेट अस अज्यूम यू आर अपियरिंग ऑन द 14th ऑफ अक्टूबर ऑन द फर्स्ट test, for example, then you have to wait for 15 days, and then you can possibly appear by, you can say, 1st of November. Okay, this is how the idea is. Second attempt would be 1st of November. However, ek important mudda aap samajhiye is exam ka, wo ye raha mudda. Theek hai? Chalo, ye samjha deta hun, aur ye bhi samjha deta hun. Theek hai, do mahatvapurna mudde, pehle wo dhyan rakhe. Dosto, सबसे पहला मुद्दा इन्होंने बोला है, NMIMS विल एक्सेप्ट द स्कोर ओनली फ्रॉम द मेन एग्जाम. व्हाट डू यू मीन बाय मेन एग्जाम? ठीक है,
व्हाट यू मीन बाय मेन एग्जाम? मेन एग्जाम का मतलब है कि भैया आप जो भी पहला टेस्ट दोगे, ठीक है, व्हेन यू रजिस्टर एंड अपियर फॉर मेन एग्जाम, आप सबसे पहली जो एग्जाम दोगे दैट्स योर मेन एग्जाम. ओके, उसके बाद रीअप्लाई है या रीअपियरिंग फॉर द एग्जाम है, मतलब वो काउंट नहीं होगा, विच मीन्स यू आर नॉट गोइंग टू अपियर फॉर मेनी टाइम्स. यस नो, अनटिल एंड अनलेस यू आर लुकिंग एट स्पेंडिंग लॉट ऑफ मनी, फालतू में पैसा है और लगाना चाहते हो तो भाई आप दूसरी बार एग्जाम दोगे. ठीक है, आप मेन एग्जाम के अंदर जो भी स्कोर आया उस स्कोर के बेसिस के ऊपर आप दूसरी कॉलेजेस भी, ICFAI, फिर VIT और ऐसी बहुत सारी और एग्जाम और कॉलेज के फॉर्म भी भर सकते हो. सो सीधा साधा गणित इज, सबसे पहला एक ही बार एग्जाम देनी है, दो बार तीन बार कोई मतलब नहीं है. सिंपल है, समझ में आया? दो बार तीन बार देने का कोई मतलब नहीं है, एक बार में ही काम हो गया. क्योंकि NMIMS, भैया NMIMS में अगर हमारा कुछ बुरा हुआ तो भैया कुछ कुछ दुनिया हमारे पास तो है ना, बैंगलोर में एडमिशन मिलेगा, हैदराबाद में मिलेगा, नवी मुंबई मिलेगा, इंदौर मिलेगा, वहाँ ले लेंगे. ICFAI या इगेंस दूसरी और कॉलेजेस जो NMET का एग्जाम लेने वाली है वो भी कट ऑफ भी उसका इनके जितना ही होगा या उससे कम होगा. यस नो, तो क्यों भाई दूसरी बार तीसरी बार देनी है? नहीं देनी है, एक ही बार देनी है. क्लियर है? चलो ग्रेट, ये हो गया पहला पॉइंट. ठीक है, दूसरा पॉइंट ध्यान से सुनो. ठीक है भैया, आपको NMIMS में अगर अप्लाई करना है तो आपको यू आर रिक्वायर्ड टू रजिस्टर फॉर NMIMS बिफोर NMET एग्जामिनेशन. सिंपल, विच मींस इफ यू आर गोइंग टू अप्लाई फॉर NMIMS एग्जामिनेशन दैट इज NMET ऑन 14th of October, देन यू शुड रजिस्टर फॉर NMIMS ऑन और बिफोर 13th of October. क्लियर है? इज दैट वेरी क्लियर? समझ में आया? क्लियर है दोस्तों? एडमिशन फॉर ऑल फुल टाइम प्रोग्राम्स मेंशन आर, यू कैन से प्रोवाइडेड हियर. फॉर ऑल टेस्ट रिलेटेड इंफॉर्मेशन प्लीज विजिट. कैंडिडेट्स कैन अप्लाई फॉर मोर देन वन प्रोग्राम एंड मोर देन वन कैंपस. आप एक से ज्यादा कैंपस में एक साथ अप्लाई कर सकते हो और इतने सारे कोर्सेस में अप्लाई कर सकते हो. सिंपल सा गणित है. इज दैट वेरी क्लियर? ग्रेट. If you have a question or a query, put that into comment section. I will be more than happy to respond to that. You have total 108 question, 36 question per section. Medium of instruction will be English. Total time would be 120. You can't shift a particular time at the other section. 52 minutes exclusively for quantitative skills. You have to apply that 52 minutes only for that quantitative part, nothing else. Clear? Very good. Now, the point is, you can say the score of NMET examination will be available to you only for NMIMS examination and as well as for the other, you can say, courses. But as I mentioned, कोई मतलब नहीं है, दूसरा देने का कोई मतलब नहीं है. Is that comfortable for everyone? चलिए great दोस्तों. Review your score instantly. Students have an option of reviewing their score right after they complete their examination. ठीक है, ये 2020 में introduce किया गया था and they are going to do it this year as well. This enables student to decide whether they are satisfied with their attempt or not. In a case a candidate feels that the scores are not up to the mark, they can reappear for NMET again after 15 days. ठीक है, पर ये लोग तो गिनती नहीं कर रहे, reapply का कोई गणित ही नहीं है. मतलब सीधा साधा calculation बोलता है कि भैया पहली बार एग्जाम दो, जो भी स्कोर आया देख लो, खुश हो जाओ और उसके ऊपर से अप्लाई करो. ठीक है, तो उसका यह मतलब है कि तैयारी अच्छे से करो. ऐसा नहीं सोचेंगे कि एक बार मौक दे देंगे और उसके बाद हम एक ऐसे दूसरी बार अच्छा स्कोर करेंगे, ऐसा नहीं करना है दोस्तों. ये डेट्स है, ठीक है, समझ लीजिए, है ना, ये आपके लिए सिंपल सा डेट है. NMET एग्जामिनेशन का डेट इज 14th of October टू 27th of November. ये डेट भूल दिएगा मत. आपने NMET का मेन ऑनलाइन का रजिस्ट्रेशन कर दिया विच इज फ्रॉम 3rd of August टू 10th of November के बीच में. ये सुनो, आपको अगर थोड़ा लेट करना है तो एक्स्ट्रा पैसा लेकर 15 नवंबर तक कर सकते हो और फिर आपको उस समय के बीच में दैट इज 3rd of August से 17th के बीच में आप अपनी एग्जामिनेशन शेड्यूल कर सकते हो. ठीक है, आपकी मर्जी, आपको कभी भी एग्जाम लेनी है
ये सुनो 14th of October से 27th of October दिसंबर के बीच में आप कभी भी अपनी एग्जाम ले सकते हैं। एनमेट का रिजल्ट कब आएगा? जनवरी के सेकेंड या थर्ड वीक में, मतलब कैट के आजू बाजू आएगा। ये सुनो, दिस इज हाउ द आइडिया इज भैया। ये रीटेक है ना, उसका कोई मतलब नहीं है इस बार। क्लियर है? वेरी गुड दोस्तों। अब हम बात करें क्या क्या इंपॉर्टेंट टॉपिक है इस बार एग्जाम के लिए। दोस्तों हर बार ऐसा ही रहता है, क्वांटिटेटिव के अंदर आपके पास एरिथमेटिक है, वर्क एंड टाइम, रेशियो प्रोपोर्शन, सिंपल इंटरेस्ट, कंपाउंड इंटरेस्ट, परसेंटेज, टाइम स्पीड डिस्टेंस, ये पूरा पार्ट है दोस्तों। ठीक है, एलजीब्रा के अंदर लॉग, क्वाड्रेटिक इक्वेशंस, इनइक्वालिटीज, लॉग लीनियर इक्वेशंस, क्वाड्रेटिक इक्वेशन, ज्योमेट्री के अंदर सब कुछ, लाइन एंगल ट्राइंगल, पॉलीगॉन, सर्कल, स्क्वायर्स, कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री, मॉडर्न मैथ्स, इक्वेशन, ये सब कुछ रहता है। एनमैट का एग्जामिनेशन जब जीमैक कंडक्ट करता है तो वो जीमैट स्टाइल के क्वेश्चन भी इसमें रखता है। ये सुनो, विच मीन्स डेटा सफिशिएंसी के क्वेश्चंस एंड प्रॉब्लम सॉल्विंग के क्वेश्चंस ये लोग रखेंगे। वाइल वर्बल के अंदर, दैट इज लॉजिकल रीजनिंग के अंदर, वर्बल रीजनिंग और एनालिटिकल रीजनिंग रहेगा। एनालिटिकल रीजनिंग इज ऑल अबाउट द वे द क्वेश्चंस आर बीइंग आस्क्ड इन द कैट, ओके, और स्नैप और जैट और अदर एमबीए एंट्रेंस एग्जामिनेशन लाइक कोडिंग, डिकोडिंग, सीरीज, एनालॉजी, क्लासिफिकेशन, सिलोजिज्म, लीनियर अरेंजमेंट, सर्कुलर अरेंजमेंट, मैट्रिक्स टाइप क्वेश्चंस, ब्लड रिलेशनशिप, दोस काइंड ऑफ क्वेश्चंस आर अवेलेबल। व्हाइल देयर इज अनदर जंप व्हिच इज प्रोवाइडेड व्हिच इज कॉल्ड वर्बल रीजनिंग व्हिच इन्वॉल्व्स स्टेटमेंट आर्ग्यूमेंट, स्टेटमेंट अजम्पशंस, कोर्सेस ऑफ एक्शन, डिसीजन मेकिंग, क्रिटिकल रीजनिंग, दोस काइंड ऑफ क्वेश्चंस। माय डियर स्टूडेंट्स, ठीक है, यू रिक्वायर अ प्रॉपर प्रिपरेशन फॉर दिस। योर यूट्यूब चैनल ऑफ प्रो टैलेंट विल गिव यू कंप्लीट प्रिपरेशन ऑफ ऑल दिस। ऑल वीडियोज आर ऑलरेडी अवेलेबल, प्लीज गो थ्रू देम। यस नो, इन एडिशन टू दैट यू हैव दिस लॉजिकल रीजनिंग मटीरियल, दैट्स ऑल्सो अवेलेबल फॉर यू। सिमिलरली फॉर द लैंग्वेज, योर वोकैब, ग्रामर एंड कॉम्प्रीहेंशन, दिस आर द थ्री एरियाज बींग पार्ट ऑफ इट। ओके, सो माई डियर स्टूडेंट्स, मेक श्योर that you are preparing well for your NMIMS examination, that is called NMAT. By preparing well, you are able to get to the top, you can say, college. In case you are targeting this Mumbai program, okay, feel free and come and join ProTalent's program. ProTalent is going to give you a wonderful training program for your CAT. Okay, thank you very much and all the best.